देश में कोरोना की दूसरी लहर ने लोगों की सांसों पर वार किया है। कोरोना वायरस इस बार बड़ी आसानी से इंसानी फेफड़ों पर हमला कर रहा है, जिससे लोगों की सांसें उखड़ती हैं और तब जान बचाने के लिए ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है और ऑक्सीजन की कमी की वजह से ही लोगों की जान जा रही है। लेकिन ये हालात तो आम जनता के हैं। देश के रईसों ने खुद को सही सलामत रखने के लिए अनोखा तरीका आजमाया है। दरअसल अमीर लोग खुद के घर को मिनी अस्पताल में तब्दील कर रहे हैं। वो वेंटिलेटर से लेकर दूसरे मेडिकल उपकरण का सेटअप घर पर ही लगवा रहे हैं। घर पर एक आईसीयू सेटअप करने में करीब 2.5 लाख से 3 लाख रुपए तक का खर्च आ रहा है। कोरोना संकट में लोग अपनी जान बचाने के लिए जद्दोजहद में लगे हैं। किसी को हॉस्पिटल में बेड नहीं मिल रहा है तो कोई ऑक्सीजन के लिए जूझ रहा है। इसके साथ ही मेडिकल उपकरणों की डिमांड में भी पहले से कहीं ज्यादा बढ़ोतरी हुई है। ऐसे में अमीरों की तरफ से घर पर बनाए जा रहे मिनी हॉस्पिटल से इनकी मांग और ज्यादा बढ़ गई है। लोग दोगुने पैसे देकर ये सारी चीजें खरीद रहे हैं। बता दें कि कोरोना काल में हेल्थ केयर एट होम सर्विसेज की मांग करीब 20 गुना हो गई है। अलग अलग कंपनियों का दावा है कि सबसे ज्यादा डिमांड दिल्ली एनसीआर में है। यहाँ लोग किसी भी कीमत पर घर पर आईसीयू की सुविधा तैयार करना चाहते हैं, जिससे इमरजेंसी में उन्हें किसी तरह की दिक्कत ना हो। लोग आईसीयू तैयार करने के लिए वेंटिलेटर, ऑक्सीजन कंसंट्रेटर, ऑक्सीमीटर और कोरोना के इलाज में इस्तेमाल होने वाली दवाइयों का भरपूर स्टॉक रख रहे हैं। बहुत से लोग घर पर सही से इलाज और उपकरणों को ठीक से चलाने के लिए मेडिकल प्रोफेशनल्स तक को हायर कर रहे हैं, तो वहीं कुछ लोग बातचीत करके उन्हें इमरजेंसी सर्विसेज के लिए एडवांस देकर बुकिंग कर रहे हैं। इससे ये तो साफ है कि देश में कोरोना का खौफ किस कदर बढ़ गया है। हालात ये हैं कि लोग बीमार होने से पहले ही उसकी दवाइयां और उपकरण घर में लाने को मजबूर हैं। इसके साथ ही इससे देश के हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर की हालत का भी पता चलता है। लोग अपने परिजनों के लिए बेड और ऑक्सीजन ढूंढने के लिए दर बदर भटकने को मजबूर है। हालांकि सरकार लगातार अपनी भरसक कोशिशों का दावा जरूर कर रही है, लेकिन इसके बावजूद देश में हर रोज ऑक्सीजन की कमी से लोग मरने को मजबूर हैं।